सोने गए तो हमारे पंखे में से आवाज़ आने लगी कल 12 बजे। तो हम देखते हैं खोल के क्या हो रहा है इसके अंदर। ये देखिए खोल दिया हमने और दिखाओ क्या हो रहा है इसके अंदर। ये देखो गाइस, मोटर हमारी बाहर आ रहा है। मोटर हमारी बाहर आ जा रही है। इसके बाद से आवाज आ रहा है देखिए पूरा। अंदर बाहर हो जा रहा है, इसलिए आवाज़ आ रही है। आप इस समस्या का हल कैसे करें अभी आपको दिखाते हैं। तो पेच मिल रहे हैं 10 नंबर के, ये खोल लेने हैं आप लोगों को 8 नंबर के। चलो खोल लेते हैं। मैंने निकाल लिया और ये आपको ऐसे घुसाना है, जैसे इसमें ठोक के ऐसे ऐसे। हाँ तो शुरू आप लोगों को ऐसे घुसा लेना। जैसे आप लोगों का ये निकल रहा है तो इसके अंदर ऐसे बैठाना है आपको। ये चारों तरफ से मोड़ देना है, पहले ऐसे ठोक ठोक के यूँ आपको ये साइड साइड में ऐसे दबा देना है। आपका ये बिल्कुल टाइट हो जाएगा, निकलेगा नहीं। चलो इसके अंदर आपको ये सब खोल के ये मोटर अलग निकाल लेना है आपको। ये देखिए सब खोल लिया हमने स्विच उच। अब इसको हमने दोबारा लगाते हैं। चलो ये आपको पहले स्विच लगाते हैं। रोको, ये देखिए आपका स्विच का ये दिया है, ऐसे लगा देना है आपको। देख के पेच है वो होगा उस साइड। रुको अभी गाइस, इस चारों बोल्ट में आपको ये लगा देना है। ऐसे करके पहले ये आपको कैपेसिटर डाल देना है। क्या गिरा? कंडक्शन। इसके बाद ये लगा देना है आपको, चारों में सेट कर देना है आपको। ये लग चुका है गाइस। ये पेच मिल जाएगा आप लोगों को, ये आप लोगों को वाशर मिल जाएगा। ये लगा देना है इसमें, जैसे हम लगा रहे हैं न्यू करके लगा देना। सब फाइनली गाइस ये जाली बची है, आपको जाली लगा देना है इस तरह के। अब जाली लगा देते हैं, ऐसे फंसा के ऐसे फंसा देना जाली। और ये पंखड़ी लगाएंगे। अब पंखड़ी लग गई है गाइस। और ये आपको मिलता है कसने के लिए, यहाँ कस देना है आपको टाइट से एकदम। चलो कस देते हैं इसे। ये उल्टा कसेगा, ये यूँ करके उल्टा कस जाएगा आपका टाइट से। फाइनली गाइस आपको कस देना है ऐसा। देखिए हवा देखिए फुल रफ्तार में दे रहा है, देखिए ये उड़ रहा है। देखिए अभी आपको जाली लगा देना है, न्यू करके लगा देते हैं। चलो जाली भी फिट कर। सामान ने पंखा बनाया। देखिए लाइक करो और कमेंट करके बताओ। आपको भी कोई समस्या हो तो बताना।